बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे। वेदर एंजॉय करें आज। और इधर साथ साथ हो रही है क्लीनिंग। ये अभी पढ़ के आए थे जुम्मा। ये हमारा यान भी जुम्मा पढ़ के आया था आज। Ayan, you want rainy shower? You wanna go rain? No? Why? Papa got wet? ये इस पे लगा रहे हैं कवर, सोफे का कवर। लगा ऐसे रहे हो जैसे गाड़ी फिक्स कर रहे हो। है ये कवर खुद ही घर में बनाया हुआ। मैं अंदर आ चुकी थी और मैंने बच्चों के लिए बनाए चिकन नगेट्स। और जी पता चल गया कि हमारी तरफ आ रहे हैं गेस्ट, तो फिर मैंने चनों के लिए अंडे बॉयल किए। साथ साथ मैंने नमकीन चावल बनाए, उसका तड़का रेडी किया।
आई होप आप लोगों को मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Ayan, cake is yummy? Yeah. Yeah?